Just finished my work. Hey guys, I'm in Puri and my whole trip of Odisha is ruined because of rain. I'm keep on riding from last 3 days in rain and still I did not shoot that much. Hey guys, welcome to Holiday Vlogs, and today I'm riding from Puri to Chilika, which is about 40 kilometers from here. And I've heard many things about Chilika. Well, I heard that Chilika Lake is a beautiful place. It's a brackish water lagoon, और जिनको brackish का मतलब नहीं पता है उनको मैं बता देता हूँ. Brackish का मतलब होता है खारा पानी. So it's a brackish water lagoon which is spreaded over the Puri, Khurda and Ganjam district of Odisha. ये लेक करीब 65 to 70 kilometers लंबी है. It is covering 1100 square kilometer. And it is following into Bay of Bengal. It is the largest lagoon in India and the second largest coastal lagoon in the world. So this is one of the bestest place I thought that I should go to. क्योंकि मैंने वहाँ पर सुना था वहाँ फ्लेमिंगोज होते हैं और there is a bird sanctuary, so I would be able to see many birds and dolphin and red crabs, different kind of fishes. I heard of it. So let's see, let's explore this place. But there is only one problem with me because still it's raining यार. पता नहीं मेरे साथ क्या प्रॉब्लम है. 3 दिन हुए हैं मुझे यहाँ उड़ीसा में और बारिश पीछे नहीं छोड़ रही है. समझ ही नहीं आ रहा. कोई बात नहीं, मुझे शूट करना है और आप लोगों को दिखाना है कि यहाँ का व्यू कैसा है और कितनी चीज़ें सच्ची हैं, कितनी चीज़ें झूठी हैं. तो अब देखिए, खुद जज कीजिए यहाँ पर चिलिका लेक कैसी है और एक्सप्लोर कीजिए. बाकी बातें रास्ते में करते हैं. तब तक एन्जॉय द म्यूज़िक.
So I thought I needed. So I thought I needed. Thought I needed. So I thought I needed. So they are charging 3,500 bucks and we negotiated. तो गाइज अब म्यूज़िक खत्म और अब सुनो सारी चीज़ें ध्यान से. इट्स अ ब्यूटीफुल व्यू, नो डाउट, बहुत ही खूबसूरत जगह है, लेकिन जो चीज़ें मैंने सोची थी वो यहाँ नहीं मिली. ना तो फ्लेमिंगो हैं, ना ही मुझे फिशेस दिखाई दे रही हैं. इन्होंने प्रॉमिस किया है कि रेड क्रैब्स दिखाएंगी, तो देखते हैं क्या होता है. पहले मैंने डिसाइड किया था कि अभी बारिश हो रही है, सो आई विल नॉट गो बोटिंग के लिए, लेकिन अभी चल रही हैं, क्या कर सकते हैं. दिल नहीं माना रुकने के लिए. काले काले बादल, ब्यूटीफुल व्यूज़ चारों तरफ. देखो आइलैंड, बर्ड्स के नाम पे मुझे बस यही दिखाई दे रहा है. देखते हैं और आगे क्या क्या चीज़ें दिखाई देती हैं. अभी एक आइलैंड पे हमें लेकर आया है. अभी हमें चलते हुए करीब 45 मिनट्स हो गए हैं. 45 मिनट्स के बाद ये हमें कहीं पर तो लेकर आया है. देखते हैं क्या है. ओके, रेड क्रैब्स, लेकिन यार ये बंद क्यों है. तो इन्होंने, भाई साहब ने बताया कि ये जनवरी के टाइम पे बाहर दिखते हैं. अब पता नहीं कितना सच है कितना झूठ है, क्योंकि वहाँ तो इन्होंने प्रॉमिस किया था कि रेड क्रैब्स दिखाएंगे, और ये बिल्कुल एक्सपेक्टेड नहीं था कि रेड क्रैब्स इस टब के अंदर दिखाए जाएंगे. नो डाउट ये बहुत ख़राब कंडीशन में है. किसी का पैर टूटा हुआ है, किसी का कुछ टूटा हुआ है. देखो, तो अब हम यहाँ से आगे बढ़ चुके हैं. अब करीब हमें 2 घंटे बोट में हो गए हैं. और यार जो बंदा बोट चला रहा है ना, उसे हिंदी बिल्कुल नहीं आती है, उसे इंग्लिश बिल्कुल नहीं आती है. उससे कुछ भी पूछो, सिर्फ उसे 2 वर्ड आते हैं. बहुत दूर है, बहुत दूर है, और ये बहुत दूर से मैं परेशान हो चुका हूँ. बट स्टिल आई एम एन्जॉइंग दिस. मैं बोट पे खड़ा हुआ हूँ, सामने से हवा लग रही है, मैं पूरा भीगा हुआ हूँ, ठंड लग रही है बहुत बढ़िया वाली. और लेकिन इस व्यू के आगे आई कैन पे फॉर इट. देयर इज़ नो प्रॉब्लम. दिस इज़ नो डाउट वेरी ब्यूटीफुल. मतलब गाइज, अगर आप यहाँ आएंगे तो इट्स वर्थ इट. तो एक केकड़ा दर्शन के बाद हम निकल पड़े हैं डॉल्फिन दर्शन के लिए. आई होप कि डॉल्फिन किसी टब में या फिर कहीं ऐसे इन्होंने रखी हुई ना हो. आई वॉन्ट टू सी दैम इन द वाटर, द रियल डॉल्फिन्स. देखते हैं आगे क्या मिलता है. जैसा मैंने सोचा था ऐसा तो ये बिल्कुल नहीं है. नो डाउट व्यूज़ आर ग्रेट, ब्यूटीफुल जगह है, लेकिन एक्सपेक्टेड ये नहीं था. एक्सपेक्टेड था यहाँ फ्लेमिंगोज, फिशेस, क्रैब्स, आई मीन फ्री क्रैब्स, लेकिन क्या मिलता है. अभी तक मुझे करीब 2 या 2.5 घंटे हो चुके हैं लेक में.
इट्स अबाउट 65 किलोमीटर्स लॉन्ग। वहाँ इन्होंने बताया था कि डॉल्फिन दर्शन के लिए हमें करीब 2.5 घंटा खर्च करना होगा। उसके बाद हमें किसी आइलैंड पे लेके जाएंगे। तो अब देखते हैं डॉल्फिन कैसी होती हैं यहाँ पर। ये बोट्स जाती हुई। शॉट्स मैंने बहुत लिए थे। ये वीडियो 4-5 घंटे की आराम से हो सकती थी, लेकिन इतना टाइम आपके पास भी नहीं है और इतनी ज़्यादा एडिटिंग मैं भी नहीं कर सकता। सो आई एम ट्राइंग टू शो यू बेस्ट शॉट्स। बेस्ट शॉट्स तो सारे ही थे। ओके, आई सी द डॉल्फिन वन मोर टाइम। हियर इज द डॉल्फिन। अब इतने में तो इतना ही देखने को मिलेगा, ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलने वाला। सकते हैं, टाइम की प्रॉब्लम है। तो बारिश में भी लोग यहाँ पर आ रहे थे हमारी तरह। मी एंड माई पार्टनर आर टेकिंग सम ब्यूटीफुल शॉट्स, लेकिन ठंड की वजह से हाथ इतने काँप रहे हैं कि कैमरा शेक कर रहे हैं। तो गाइज बेयर विद दिस। तो अभी यहाँ हम आइलैंड पे पहुँचने वाले हैं। आइलैंड पे देखो क्या मिलता है। यहाँ मैंने सुना है कि काफ़ी अच्छी चीज़ें खाने के लिए मिलती हैं। देखते हैं हमारे खाने के लिए कुछ मिलेगा या नहीं। सो आई एम एट दिस रेस्टोरेंट, तुषार रेस्टोरेंट, और यहाँ कुछ कौवे खेलते हुए। चिड़िया के नाम पे तो यहाँ बस लाइक बर्ड व्यू के नाम पे तो यहाँ सिर्फ कौवे देखने के लिए मिल रहे हैं, बट इट्स अ ब्यूटीफुल प्लेस। ओके, these are lobsters, these are fishes। सब कुछ नॉन वेज है यार। उड़ीसा में मतलब खाने के लिए मैं परेशान हो गया हूँ। कुछ खाने के लिए नहीं मिल रहा है ठीक से। मैं एक रेस्टोरेंट चाहता था जिसमें कि सिर्फ वेजिटेरियन फूड मिले, लेकिन यहाँ पर भी खाने के लिए कुछ नहीं है, कुछ नहीं मिल रहा है। मैंने नहीं खा सकता। आई वॉन्ट टू सी दैम इन वाटर, नॉट इन माई प्लेट। नहीं खा सकता मैं इन्हें। Guys, this is Chilika Lake और है कुछ नहीं।